खाना खाया तो खाने के बाद नींद भी आती है, थोड़ा थोड़ा सुस्ती होगा। जो मेन इश्यू आज है रेलवे पैसेंजर सेफ्टी, सिक्योरिटी, हेल्थ, उसके बारे में मैंने मेन पॉइंट्स बनाए हैं। 3-4 पॉइंट है। ये कि अभी इश्यू जो मेन 5-6 मुद्दे हैं वो गवर्नमेंट को क्या उसको डील करना चाहिए। वो इश्यू के पीछे वजह क्या है, उसके ऊपर अमल बजावनी क्यों नहीं हो रही है और हम क्या कर सकते हैं। अभी पिछले साल 2017 में ही, आप जानते हो मुंबई लोकल ट्रेन में सब मुंबई के हैं, सब लोकल ट्रेन में ट्रैवल करते हैं। एक MBBS की स्टूडेंट थी, मेडिकल स्टूडेंट। वो लड़की को जो हार्बर लाइन पे जो है क्रिमिनल ने उनके मोबाइल, उनका पर्स लूट लिया और उनको ट्रेन से फेंक भी दिया था। लोक सत्ता में भी आया था और बाकी टीवी चैनल, अखबार ने सबने कवर किया था। लड़की की तकदीर अच्छी थी कि वो जो दूसरी तरफ से जो ट्रेन आती थी रात के समय में, उसे देखा और इन्फॉर्म किया। वो इंजर्ड थी, कई दिनों तक अस्पताल में थी, उसकी जान बच गई। रेलवे पुलिस कमिश्नर जो है मुंबई रेलवेज के, उन्होंने लास्ट ईयर ही गवर्नमेंट को एक लेटर लिखा है, मैंने माहिती अधिकार से लिया। जो मुंबई में रेलवे पुलिस की स्ट्रेंथ है वो करीबन 30-35 साल पुरानी है। टोटल 4000 पुलिस है, उसमें भी अभी 500 जो पोस्ट है वो तो खाली है। तो समझो 12-12 घंटा ड्यूटी है। सिटी पुलिस में शायद 8 घंटा हुआ, रेलवे में अभी भी 12 घंटा है। तो हुआ था लोकल ट्रेन टिटवाला पे, एक पैसेंजर की डेथ हुई थी। कई लोग इंजर्ड हुए थे, कुछ गंभीर रूप से हुए थे, कुछ कम हुए थे। उसका भी कमिश्नर रेलवे सेफ्टी जो चर्चगेट में बैठते हैं स्टेशन पे, 3 माले पे उनकी ऑफिस है। और RTI एक्ट 10 रुपये का आपको टिकट लगाना है और सिटीजन को डॉक्यूमेंट मिलते हैं। मैंने वो रिपोर्ट लिया, पूरा पढ़ा। उन्होंने जो लोकल ट्रेन आप देखते हो ना, 2 डिब्बे के जोड़ा रहता है, उसको जॉइंट, उसको कपलर कहते हैं। वो उन्होंने कपलर टूट गया था, अभी ट्रेन स्पीड में है, जॉइंट टूट गया तो वो डिरेलमेंट हो गया। उन्होंने कपलर का जो है टेस्ट किया लेबोरेटरी, उसमें पाया कि उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट थे। उसको जो प्रॉपर हीट ट्रीटमेंट देना था वो दिया नहीं गया। और उसमें भी वही लिखा है कि हमने 2-2.5 साल पहले भी ऐसी दुर्घटना हुई थी। मध्य रेलवे को बताया कि आपका ये फॉल्ट है, ऐसे कपलर ऑर्बिट डब्बे में लगे हुए हैं। 40 लाख पैसेंजर सेंट्रल रेलवे ट्रैवल कर रहे हैं, उनकी लाइफ को एंडेंजर है। कहा रेलवे प्रशासन अगर पहले ही जो हमने बताया था एक्शन लेते थे तो ये दुर्घटना भी नहीं होती थी। तो इस सेफ्टी के हम एक एक पता चलता है कैसे कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है और इसका रिजल्ट क्या आता है। आप जानते हो जो आंकड़ेवारी है, हर साल मुंबई लोकल ट्रेन में 3300 से ज़्यादा लोग की मौतें होती हैं, उतने लोग जो है इंजर्ड होते हैं। 3300 लोग की मौत होना मतलब हर एक व्यक्ति के पीछे एक परिवार होता है। हर व्यक्ति कमाने के लिए जो है मुंबई में ट्रैवल करता है। एक मुद्दा है उसका मेन, ओवर क्राउडिंग। लोकल ट्रेन जो है, मेट्रो में क्या है, दोनों साइड बैठने की अरेंजमेंट है, बीच में आप खड़े रह सकते हो। लोकल ट्रेन पूरी सीटिंग अरेंजमेंट है और जो एंट्री एग्जिट गेट है वो खुला पैसेज है। 1200 पैसेंजर की कैपेसिटी है बैठने की। ये कैरी करते हैं पीक आवर में 5 से 6000 लोग। ओवर क्राउडिंग से हर साल 2500 पैसेंजर गिर जाते लोकल ट्रेन से, 800 लोगों की मौतें होती हैं। उसके बारे में जो मैंने बॉम्बे हाईकोर्ट में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन 2008 में किया था, पहले 9 डब्बा था, अभी 12 हुआ, अभी 15 हो रहा है। अब CST से देखो, 24 डब्बे की लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन चलती है, उसकी सिग्नलिंग सिस्टम तो वही है ना, लोकल के लिए अलग ना उसके लिए अलग तो नहीं है। तो मैंने कहा लोकल भी 24 डब्बे की चलाओ, प्लेटफॉर्म थोड़े बड़े करो। और रेलवे को तो इनकम ऐसी हमसे नहीं है, एडवर्टाइज मिलती है ट्रेन के अंदर, ट्रेन के बाहर, स्टेशन पे होर्डिंग से, ATM से, उनके कई जरिए हैं एडवर्टाइज के पैसे कमाने के। पैसेंजर भी है। 2 साल पहले आपको पता है सुरेश प्रभु थे रेलवे मिनिस्टर, उन्होंने एक कमेटी अपॉइंट किया था जिसमें जनरल मैनेजर सेंट्रल रेलवे थे, 3 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, 2 IAS ऑफिसर थे, मुंबई म्यूनिसिपल कमिश्नर अजय मेहता सर थे, KDMC के कमिश्नर थे। वो रिपोर्ट जो है मैंने लिया दिसंबर 2016 का रिपोर्ट है। उसमें उन्होंने साफ शब्दों में लिखा है लोकल ट्रेन वेस्टर्न लाइन में चलती है, सेंट्रल में चलती है, सेंट्रल का एक हिस्सा हार्बर लाइन में चलती है। कि हार्बर लाइन में जो है टोटल 36 ट्रेन है, जरूर वो 4 मिनट की फ्रीक्वेंसी पे चलती है।
ज़रूरत है और 36 ट्रेन ऐड करके 2 मिनट का फ्रीक्वेंसी करना है। अब रिपोर्ट आके 1 साल 1.5 साल के ऊपर हो गया, अभी तक कुछ हुआ नहीं। तो रिपोर्ट आता है, ज़रूरत होती है। अभी दूसरा जो नहीं होना चाहिए वो क्या हो रहा है, मैंने माहिती अधिकार से निकाला, 1.5 साल पहले की बात है। नरेंद्र मोदी साहब के मुंबई के सब अखबार में बड़े बड़े फोटो थे, एडवर्टाइज थी कि मोदी साहब जो है रेलवे प्रोजेक्ट का फाउंडेशन स्टोन रखेंगे। तो नॉर्मली हर अखबार तो ऐसे प्राइम मिनिस्टर है तो उनके जो फंक्शन से वो कवर करते हैं, मगर ये पूरा सब में स्टैंडर्ड था, तो मुझे लगा एडवर्टाइजमेंट है। आरटीआई करके पता किया तो उसके लिए 24 लाख रुपया खर्चा किया था रेलवे मिनिस्ट्री ने, सिर्फ फोटो छपाने के लिए मोदी साहब के, और टोटल 1.5 करोड़ रुपया खर्चा किया है। सुरेश प्रभु साहब ये ट्रेन को झंडा दिखाएंगे, 10 लाख एडवर्टाइज का। ये टिकट का ये कुछ मशीन बिठा है, इनोग्रेशन करेंगे, इतना लाख एडवर्टाइज का। राम मंदिर स्टेशन का इनोग्रेशन हुआ, इतना लाख एडवर्टाइज का। तो प्रायोरिटी किसको देना है? और दूसरे हाथ पे हमने देखा अभी लास्ट ईयर 29 अगस्त ये जो एल्फिस्टन का स्टैम्पेड हुआ, सितंबर सॉरी, पैसेंजर से पहले ट्विटर किए थे। यहाँ के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है शिवसेना के अरविंद सावंत साहब ने चिट्ठी लिखा था कि ये बहुत नेहरू और 20-23 लोगों की जाने गई। उनको गवर्नमेंट ने 20 लाख रुपया कॉम्पेंसेशन दिया, 5 लाख रेलवे ने, 5 लाख स्टेट गवर्नमेंट ने, 10 लाख प्राइम मिनिस्टर फंड से, 4.5 करोड़ रुपया कॉम्पेंसेशन में गया। ब्रिज तो बनाना ही पड़ा अभी, क्योंकि मीडिया ने पूरा प्रेशर किया था। तो वो पैसे जो मरने के बाद आप देते हो, वो पैसे पहले खर्च करो तो जान बचेगी। वो एडवर्टाइज आप मत दीजिए, आपके फोटो आप मत छपाइए। आपका काम अच्छा होगा तो लोग आपको ऐसे ही फॉलो करेंगे, लोग अप्रिशिएट करेंगे। दूसरा, जैसे एक तरफ हमें सिक्योरिटी के लिए पुलिस की ज़रूरत है रेलवे में, उसमें एक पहलू ये भी है, अभी सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन चल रही है। बारगांव की ट्रेन थी, दिल्ली से रांची जा रही थी, उसमें जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है वो रेलवे में पैसेंजर के प्रोटेक्शन के लिए पूरी फोर्स बनाई गई है। वो लोग हफ्ता वसूल कर रहे थे। एक पैसेंजर जो इंजीनियर था उसने उसका वीडियो रिकॉर्ड किया, वो लोग ने देख लिया, उसको पकड़ा, उसको मारा गया, उसका मोबाइल छीन लिया और उसको चालू ट्रेन से फेंक दिया और बना दिया कि उसे केस उसे आत्महत्या किया है। एक एडवोकेट वही ट्रैवल कर रहे थे, वो बीच में भी उनको बचाने गए थे, उनको साइड कर दिया गया। वो पुलिस स्टेशन गए, उतर के एफआईआर नहीं दिया, उन्होंने ट्विटर किया, तब जाके एफआईआर हुई। तो कुछ हिस्सा ऐसा है जो भ्रष्ट हो गया है, जो रक्षक ही भक्षक बन गए। तो उसके लिए अभी क्या हुआ है, आप देखे होंगे, इनको पॉकेट पे कैमरा लगाया, गुजरात में रेलवे से चालू हो गया हो। टेक्नोलॉजी का उनको फ़ायदा लेना है, उनको ट्रांसपेरेंट रखने के लिए, अकाउंटेबल रखने के लिए हर रेलवे पुलिस, हर सिटी पुलिस, उनको पॉकेट कैमरे लगाना है, उनके व्हीकल के ऊपर 360 डिग्री का कैमरा लगाना है कि वो क्या कर रहे हैं पता चले। और वो होने से भी 90% चीज़ें जो है बंद हो जाएगी। तो दादर जो है सेंट्रल रेलवे, टिकट चेकर रूम में आप टिकट पकड़ टीसी पकड़ लेता है, टिकट नहीं है उसको लेके जाते रूम में। तो दादर की कई एफआईआर हुई है कि पैसेंजर को मारा गया, उनसे पैसे लूटे गए, विदाउट टिकट ने पावती बनाई है। मार क्यों मारते हो, एक्सटॉर्शन क्यों करते हो? तो वहाँ मैंने फॉलो किया, ट्विटर किया, लेटर लिखा, बैक टू बैक 3 महीना फॉलो किया। दादर सेंट्रल रेलवे इंडिया का फर्स्ट स्टेशन है जहाँ सीसीटीवी कैमरा वो टीसी रूम के अंदर लगा। तो वो सभी का टेक्नोलॉजी आपको इंट्रोड्यूस करनी है। दूसरी बात करते हैं सेफ्टी के, ये लाइफ सेविंग सेफ्टी की बात है। एक छोटी छोटी बातें, आप ट्रेन में ट्रैवल करते होंगे, समझो आपका अब रात को सो रहे, आपका सामान चोरी हो जाता है, मोबाइल चोरी हो जाता है, पैकेट चोरी हो जाता है। अभी 3 दिन पहले मैं पुणे गया था, सीएसटी से ट्रेन था, 3rd AC में मेरा टिकट था दोपहर को 12:45, दादर पे होल्ड था, नेक्स्ट होल्ड था कल्याण। जैसे ही दादर गया, हॉकर चालू हो गए, एयर कंडीशन डब्बे में पानी चाहिए क्या, मोबाइल का हेडफोन चाहिए क्या, खाने का पुलाव चाहिए क्या। मैंने वीडियो निकाला, तुरंत ट्विटर किया। एसी कोच में टीसी है, आपका अटेंडेंस स्टाफ है, हॉकर कैसे घूम रहे, पैसेंजर क्या सामान की सिक्योरिटी क्या है। फिर हॉकर पकड़े गए, फिर हम पूरा स्टेशन उतरे, पूरे हॉकर प्लेटफॉर्म पे भरे हुए, सीसीटीवी कैमरे के अंदर
सीधी बात है, विदाउट कॉम्प्लिसिटी ये पॉसिबल नहीं है। मैंने फिर उसका वीडियो निकाला, फिर सबको भेजा, तो रिप्लाई ऑटोमेटिक आ रहा, आपने इतने हॉकर पर केस बनाया। मेरा कहना, हॉकर पे केस मत बनाओ, आपके जो ऑन ड्यूटी स्टाफ थे, आपके जो सीसीटीवी लाइव मॉनिटरिंग करने वाला रेलवे प्रोटेक्शन स्टाफ है, मेरी कंप्लेंट के बाद आपने पकड़ा, पहले उन्होंने क्यों नहीं पकड़ा? उनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस करो, क्योंकि उनको पब्लिक सर्वेंट है, पब्लिक से हमसे पगार मिलता है। रिटायरमेंट के बाद लाइफ टाइम सैलरी का आधा अमाउंट उनको पेंशन के रूप में हम देते हैं, और फिर वो काम नहीं करेंगे, वो तो चलने वाला नहीं है। फिर मैंने ट्विटर फॉलो अच्छे से किया 2 दिन। मैंने रेलवे बोर्ड को लिखा कि आपके ऑफिसर को यहाँ सरप्राइज विजिट को भेजो। तो फिर जनरल मैनेजर साहब की उम्मीद रहती है कि मेरा रेलवे बोर्ड में प्रमोशन हो जाए। अभी रेलवे बोर्ड से आ गए और बोले यहाँ तो सब हॉकर ही भरे पड़े। तो जनरल मैनेजर साहब ने तुरंत मैसेज भेजा सभी डीआरएम को, सब मुंबई, पूना, भुसावल, नागपुर, कि कोई भी ट्रेन में हॉकर दिखना नहीं चाहिए, कोई भी स्टेशन में दिखना नहीं चाहिए। और पूना के जो सिटी में डीसीपी होता है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, वो पुलिस नहीं है, फोर्स है। पहले वॉच एंड वार्ड थे, सिक्योरिटी थे, अभी रेलवे के थोड़े बहुत पावर है। उनके डीएससी थे, उनको मैंने फ़ोन भी किया पूना में कि सर आपके प्लेटफॉर्म पे स्टेशन में इतने हॉकर है, आपको 70,000 पगार मिलता है। तो भी कंप्लेन कर रहा हूँ, उनको मिलने में इंटरेस्ट नहीं है। मैंने कहा जाने दो, पूरा ट्विटर फॉलो किया। फिर उनका मेरा कल ही बात हुआ, मैंने कहा आपके डिविजनल जो उनके बॉस होते हैं ना, वो उनका सर्विस रिकॉर्ड लिखते हैं, गुड परफॉर्मेंस है तो अच्छा पोस्टिंग मिलेगा, बैड कर दिया तो आसाम पिसाब भेज दिया जाएगा, साइड पोस्टिंग मिलेगा। तो उनको डीआर में बुलाया था। तो मैंने कहा सर 1.5 घंटे तक आपके बॉस ने आपको चमकाया ना? बोले आप सभी बहुत चमकाया, अभी पूछे मुझे फ़ोन करना, अब मिस कॉल भी कर लेना, मैं आपको फ़ोन कर लूँगा। तो एक तरफ गड़बड़ है। अच्छा, दूसरी बात बता रहा हूँ, हम एफआईआर करते हैं, पुलिस के पास जाते हैं, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, ठीक है। एफआईआर करने के बाद इन्वेस्टिगेशन होता है, पुलिस कोर्ट में चार्जशीट डालती है, ट्रायल होता है, सबूत है मजबूत तो सजा होती है, नहीं है छूट जाते लोग। मैंने एक सायन हॉस्पिटल के डॉक्टर के ऊपर एफआईआर किया था सायन पुलिस स्टेशन में। एक जख्मी था, उसका पैर में फ्रैक्चर था, सर फटा था, 4 घंटे तक उसको एडमिट नहीं किया, गरीब था कोई। और मुझे पुलिस कांस्टेबल ने बुलाया था कि ये मर जाएगा, तो मैं गया। दूसरा पे और एक मैंने देखा, पुलिस कांस्टेबल को बोल रहे थे कि इसको ये एक्सरे करने लेके जाओ, इधर लेके जाओ, तो उसके खून जो था उसके हाथ में लगा था। तो मैंने कहा आपको हैंड ग्लोव्स क्यों नहीं दिया? अगर उसको कोई चेप लगने वाली बीमारी है पेशेंट को, तो आपको लग सकती है, 3 रुपये जोड़ी तो आता है, हैंड ग्लोव्स आपको देना चाहिए। तो फिर 100 नंबर करके सिटी पुलिस बुलाई, शायद बाजू में, 4 घंटे बाद उसको एडमिट करवाया। पुलिस स्टेशन गया तो एफआईआर करने कोई तैयार नहीं। मैंने कहा मैं जाऊँगा नहीं यहाँ से, सो गया बेंच पे। एफआईआर किया रात को 3 बजे। एफआईआर के बाद क्या हुआ, कोर्ट में रिपोर्ट फाइल किया कि नहीं एफआईआर गलत फहमी से हुआ है। 3 होता है, सिंपल काम आएगा। एक कंप्लेन के बाद जो है चार्जशीट होती है, आरोप पत्र बोलते हैं, जो ट्रायल चल रहा है, तो आरोपी कह रहा मैंने किया ही नहीं, मैं वहाँ खाई ही नहीं। दूसरा होता है ये सवेरी, मतलब आपका मेरा मोबाइल चोरी हुआ, एफआईआर करूँगा, अभी चोर तो चोरी कर गया, मुझे थोड़ी पता, नहीं मिला तो कहेंगे ये समेरी कंप्लेन है मगर आरोपी नहीं मिला, जब मिलेगा तब केस को रीओपन करेगा, तब तक क्लोज। बी समेरी मतलब मैंने झूठा किसी के ऊपर केस किया फंसाने के लिए क्रिमिनल केस में, तो मुझे सजा होगी। सी समेरी मतलब गलत फहमी से एफआईआर हुआ, खराबी नहीं खोटा भी नहीं, तो ये सी समेरी हुआ। कुर्ला कोर्ट से आया कि आपको क्या कहना है। मैंने डिपार्टमेंटल इंक्वायरी रिपोर्ट लिया था सायन हॉस्पिटल का, सब डॉक्टर को वार्निंग मिला था, उनकी सब गलती है, हलगर्जी पढ़ा लिखा था। और पुलिस बोलती है हलगर्जी पढ़ा न सुन, उधर बोलता है हलगर्जी पढ़ा सुन। 2 वाला सीढ़ी चढ़ के जज साहब को बोला सर ऐसा है, बोले परफेक्ट है, हलगर्जी पढ़ा सुन है। पुलिस को बोला रिजेक्ट आपका ये, चलो फिर से कसून इंक्वायरी करा। फिर वो 2011 के एफआईआर से मेरे घर पे 50 फाइल है, और हमारे मोरे साहब है और सब पत्रकार लोग हमारे दोस्त है, तो एक जोश बना रहता है। मैंने अभी आरटीआई किया, मैंने कहा 2018 आ गया, कोर्ट से मुझे समझ क्यों नहीं आया, ट्रायल चलता है चार्जशीट के बाद। तो मुझे कल ही लिख के दिया सायन पुलिस ने कि वो एफआईआर का जो इन्वेस्टिगेशन के पेपर है ना, पुलिस स्टेशन में है ही नहीं। कल मैं यहाँ आया था, फिर यहाँ से तुरंत में निकल गया, क्योंकि मुझे फर्स्ट अपील का हियरिंग में जाना था डीसीपी जोन 4 के पास, जो अंबिका मैडम है। मैंने कहा मैडम आपके पुलिस के ऊपर आप डिरेक्शन ऑफ ड्यूटी का सर्विस स्टेटस ग्रुप में कार्रवाई करना ही पड़ेगा। नहीं वो तो हम नहीं करेंगे। मैंने कहा आप नहीं करेंगे, मैं हाई कोर्ट में जाऊँगा, कराऊँगा।
दूसरा, आपके पुलिस स्टेशन से डॉक्यूमेंट डिसअपियर हुआ है। पब्लिक रिकॉर्ड एक्ट है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का है, वही कॉपी पेस्ट महाराष्ट्र गवर्नमेंट की है कि अनऑथोराइज डिस्ट्रिक्ट कोई भी सरकारी ऑफिस से कोई भी डॉक्यूमेंट होता है उसमें 5 साल जेल है, सेक्शन 9 और 10,000 तक पेनल्टी है। मैंने कहा आपके पुलिस स्टेशन के ऊपर आप FIR करो। सब समझते हैं, ये मोदी वो मोदी, सब वजन रखो, सब होता है, आरोपी को फेवर होती है। तो जिनको काम करना है वो नहीं करते। दूसरा, रेलवे की मैं बात कर रहा हूँ, ये जो हालत है 3,000 लोग की मौत है, जो उनको करना चाहिए, जो रिपोर्ट है सेफ्टी कमिश्नर के रिपोर्ट से काम नहीं होता है। क्यों नहीं होता? जनरल मैनेजर का महेश कुमार सबसे बड़े होते हैं, जोन के हेड, उनको 2.5 लाख पगार मिलता है, राजा महाराजा जैसा उनका बंगला में देख के आया हूँ सब। उनकी स्पेशल सलूट ट्रेन चलती है। उनको 2013 में CBI ने पकड़ा था ब्राइबरी स्कैम में कि 6 महीने पहले मैंने उसकी कंप्लेन की थी कि करप्ट है महेश कुमार। क्यों? बॉम्बे हाईकोर्ट में मैंने कहा था कि लोक सत्ता ने, इंडियन एक्सप्रेस और सब मीडिया ने मुझे हेल्प किया था कि मुझे एम्बुलेंस सर्विस चाहिए फ्री। हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया कि प्रोवाइड करो, ये संविधान में आपकी ड्यूटी है। ये लोग अपोज कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट ने। दूसरा, मैंने कहा कि रेल एक्सीडेंट में क्या हाथ पैर कटते हैं। हमारे शरीर में समझो मेरे कई डॉक्टर दोस्त हैं, मेरे शंकर सिरगिरे मेरे दोस्त हैं, मैं तो 10वीं पास हूँ, आपको बता दूँ, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं, और दोस्तों से थोड़ा नॉलेज मिल जाता कि 8 लीटर खून देता है। अकस्मात हो गया तो 1-2 लीटर अगर खून आपके शरीर से बह गया तो ऑक्सीजन खत्म होता है, शॉर्टेज ऑफ ब्लड होती है, इंसान को जगह पे मौत हो जाती है। तो मैंने कहा रेलवे स्टेशन में मुझे डॉक्टर चाहिए, इमरजेंसी मेडिकल रूम चाहिए। हाईकोर्ट के जनरल मैनेजर महेश कुमार साहब आए थे, दूसरे वो सेंट्रल रेलवे के जनरल मैनेजर साहब आए। हाईकोर्ट से सब डरते हैं कि डंडा बहुत पावरफुल, 25,000 वोल्ट का डिग्री देती है, सब कहा सब करेंगे, मेडिकल रूम करेंगे, सब करेंगे, सब हाँ, कुछ ऐसा ना नहीं। मुझे भी अच्छा लगा। दूसरे दिन सुप्रीम कोर्ट में अपील, ऑर्डर कैंसिल करो। मैंने कहा ये क्या है? 2 साल में सुप्रीम कोर्ट ने जीता। 937 एम्बुलेंस आई पूरे महाराष्ट्र में, 108 जो हेल्पलाइन है। 12 लाख लोगों को पिछले 4 साल में हॉस्पिटल में फ्री लेके गए। वो आशीर्वाद है महाराष्ट्र के लिए। और इमरजेंसी मेडिकल रूम मुंबई के सब स्टेशन पे बनना है। उसको भी रेलवे को कहा कि आपको खर्चा नहीं है, आप डॉक्टर को अलाउड करो, वो इमरजेंसी फ्री करेंगे। प्राइवेट पे अभी मैं गया कि हार्ट अटैक है तो फ्री करेंगे। मैं कहा चलो मुझे सर्दी हो गया साहब, क्या खाया? अरे साहब कल आइसक्रीम खा लिया, फंक्शन में गया। ठीक है भाई, 50 रुपया दो, ये दवा जाओ। अच्छा है ना। फार्मेसी चलाएंगे, दवाई बेचेंगे, तो दवाई में भी 10-20-30% प्रॉफिट है। तो दवाई लिख के दिया, मैं वहीं से ले लूँगा, तो उनको भी इनकम है, इमरजेंसी भी फ्री है, पैसेंजर को भी फायदा है, रेलवे को 1 रुपया खर्चा नहीं। सब स्टेशन में कर रहा है। मुंबई में मेरे ख्याल से 25 स्टेशन में मेडिकल रूम है इमरजेंसी के, सेंट्रल लाइन, हार्बर और वेस्टर्न के, सब पे होना है। तो महेश कुमार हर बार अडंगा लगाता था। मैंने पता किया, बोलता है इससे मिलने वाला क्या है। कई लोग अच्छे दोस्त भी बन जाते, पुलिस में बन गए, रेलवे में बन गए। मैंने CBI को लिखा कि ये करप्ट है, उसको पकड़ा। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का जो बॉस रहता है IG रोहित कुमार सिन्हा को CBI ने पकड़ा। DRM था तभी संदीप शैलाश वेस्टर्न रेलवे, वो भी बदमाश था, उसको CBI ने 25 करोड़ रोकड़ा पकड़ा रेल निर्माण में अभी 2 साल पहले। तो हम किसी तो बात करते रहा, जो ज़्यादा करके गवर्नमेंट में एक्शन होती है तो करा मुंडे साथ ऐसे ऑफिसर हमको चाहिए। और जो सिस्टम चल रहा है ऐसे अच्छे ऑफिसर की बदौलत ही चल रहा है। और कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्या है? पॉलिटिक्स, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव है। छगन भुजबल साहब, मैं पढ़ता हूँ कि इतने 1000 करोड़ रुपये बना लिए, कैसे बना लिए? सब्जी बेचते थे मझगांव में, मैंने सब पढ़ा उनका हिस्ट्री में। मुंबई का हूँ, मझगांव में गैरेज है मेरा दोस्त का, वही जाता हूँ। तो कोई अच्छा ऑफिसर कुछ करना चाहे, पॉलिटिक्स दबा देता है उसको, और इनको नौकरी करनी है तो यस सर, नो सर के अलावा रास्ता नहीं देता। फिर भी अच्छा ऑफिसर की वजह से कुछ ना कुछ चल रहा। और रेलवे से जो हिसाब से सिस्टम गड़बड़ हुआ है, आपको ये अलर्ट रहना है, हमको अलर्ट रहना है। मुझे लोग मिलते, कभी मिलेंगे, समीर भाई आप ऐसा कर दो, आप ऐसा कर दो। मैं कहा मुझे क्या करना मत बताओ, आप क्या करेंगे वो बताओ। आप RTI क्या करेंगे, आप कंप्लेन क्या करेंगे? दूसरा, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल आप आरोग्य की बात कर रहे हो, मैं फॉरेन भी गया हूँ, अमेरिका गया हूँ, इंग्लैंड गया हूँ, सिंगापुर गया हूँ, हांगकॉन्ग गया हूँ। पहले सोशल
सर्विस में है, मतलब वहाँ लड़ना नहीं किसी से। रोटरी इंटरनेशनल में जाओ भाई, जहाँ पे गरीब लोग हैं उनका मेडिकल कैम्प करो, उनका फ्री में ऑपरेशन कराओ, वो भी अच्छा काम है, उनको फ्री में दवाई दो। तो किसी को झगड़ो लड़ो मत, उनके साथ में पूरी दुनिया घुमाओ ऑलमोस्ट। फिर कहा नहीं ये कब तक, अपन इनका काम है ना गवर्नमेंट का, संविधान का, उनसे कराएंगे। तो अभी सोशल एक्टिविज्म में आए, तो वहाँ प्राइवेट हॉस्पिटल है ही नहीं फॉरेन में, सभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है। हमारे यहाँ प्राइवेट भी है, गवर्नमेंट है। वहाँ जो डॉक्टर है उनकी डिग्री तो सेम है, MBBS, उनके मशीन फॉरेन से आते हैं, CT स्कैन MRI सब सेम है। मगर कितने लोग मैं गवर्नमेंट में क्यों नहीं जाता हूँ, उनका ट्रीटमेंट नहीं है, सर्विस नहीं, कोई ठीक से बात नहीं कर रहा है, 4 घंटा पड़े रहेंगे, कोई देखने वाला नहीं है, कुछ बोला तो और चिल्लाएंगे। कंप्लेन करो, FIR करो तो पुलिस फाइल गुम कर देगी, इन्वेस्टिगेशन की। 8 साल के बाद मैं फिर कल गया, इतनी गर्मी, मेरे स्कूटर पे शायद यहाँ से 15 किलोमीटर जाना आना, 30 किलोमीटर, 4 घंटे मेरे गए। ऑफिसर को तो अपना पगार मिलता है, चला अपन 4 जोड़ी जूते खरीदो और 3-5 वर्ष योद्धा करते रहो। तो वहाँ उनको अवार्ड उठा रहा है कि गवर्नमेंट में परफेक्ट ट्रीटमेंट है, तो कोई प्राइवेट में जाएगा ही नहीं। बस इतना ही बात कर रहा था। और आपको जो सवाल है, हमारे मैडम है DC की। धन्यवाद सर।